Like and subscribe for a chance to win this cartoon cat toy. Just comment I want cartoon cat below. अपने अपने पोकेबॉल में वापस आओ। प्लीज ऐसे रो मत स्क्विर्टल। मैं बस यही चाहता हूँ कि तुम पोकेबॉल में वापस आ जाओ। ठीक है स्क्विर्टल, डरना बंद करो। ओह, अब मैं क्या करूँ? कुछ भी नहीं। मुझे तो लगता है कि स्क्विर्टल ने खुद ही अपना ट्रेनर चुन लिया है। हाँ? सच में? तो स्क्विर्टल, आज के बाद तुम मेरी टीम में रहोगे, समझे?